हेलो फ्रेंड, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर सिद्धांत दुबे। आज मैं बताने वाला हूं आपको खांसी के विषय में। खांसी कितने टाइप की होती है। खांसी अधिकतर जो बच्चों में होती हैं वो बच्चों में मतलब 6 मंथ से लेके और 5 ईयर तक जो खांसी देखी जाती है बच्चों में, वो उसको अपन कुकर खांसी भी बोलते हैं, सूखी खांसी भी बोलते हैं, बलगम वाली खांसी भी बोलते हैं। ये खांसी के टाइप होते हैं। अब अधिकतर बच्चों में जो सोते समय गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है या माउथ ओपन करके जो बच्चे सोते हैं, इनकी नोज़ से सही सांस नहीं जाती है, रात को सोते समय खांसी करते हैं और मॉर्निंग में खांसी करते हैं, ऐसे बच्चों के लिए ब्रायोनिया 200 और पर्टुसिन 200 मेडिसिन देने से बहुत लाभ आता है। ज़्यादा 4 टैबलेट दिन में 3 बार देना रहता है, बस 5 बार 6 बार देने से ज़्यादा जल्दी आराम नहीं आता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना। अब जो बच्चे होते हैं उनको अगर टैबलेट फॉर्म में खाने में कोई दिक्कत होती है, और हमारे जो छोटे बच्चे होते हैं जिनकी एज 6 मंथ से 1 ईयर 2 ईयर तक होती है, उनको ये टैबलेट लेट कर नहीं खाना है, बैठाल कर देना है, जिससे उनके गर्दन में कहीं भी फंसे नहीं टैबलेट, क्योंकि ये हमारे वाटर सॉल्युबल नहीं होती हैं, सलाइवा सॉल्युबल होती हैं टैबलेट, तो सलाइवा में घुल जाती हैं। कभी कभार बच्चा अगर लेटा रहता है तो लेटे दवाई देने से वो फंस जाते हैं गले में, कहीं भी ऐसा रहता है। अगर सिरप फॉर्म कोई मार्केट से लेना चाहते हैं तो सिरप फॉर्म भी मार्केट से आता है, जो कोफीज नाम होता है उसका, कोफीज सिरप अपन ले सकते हैं मार्केट से। कोफीज सिरप का मैं फ़ोटो आपको दिखा देता हूँ, और कौन सा मार्केट से आपको लेना है ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये है कोफीज सिरप। इसको बच्चों में 10 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं। ये रहता है कोफीज। अब बात करते हैं ओल्ड एज पेशेंट की, बड़े बुजुर्ग लोगों की जो खांसी होती है, जिनको निमोनिया, अस्थमा, इस तरीके से जो ब्रोंकाइटिस, ये जो प्रॉब्लम होने लगती है ओल्ड एज पे। अगर कोई ओल्ड एज पेशेंट हमारे स्मोकिंग करने वाले हैं तो उनको हिपर सल्फ 200 4 टैबलेट दिन में 3 बार यूज करना है। और अगर कोई पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको कोई नहीं, मतलब स्मोकिंग नहीं करते हैं और नॉन वेज भी नहीं खाते हैं, अगर उनको ऐसा दिक्कत आती है तो उनको ड्रोसेरा लेना 200 में 4 टैबलेट दिन में 3 से 4 बार तक। अगर उनके लिए कोई मदर टिंचर अगर वो लेना चाहते हैं तो मदर टिंचर उनके लिए आता है जस्टिसिया क्यू और ब्लाटा ओरिएंटलिस क्यू। इन दोनों मदर टिंचर की 10 ड्रॉप दिन में 3 से 4 बार तक देते हैं, जिससे उनकी खांसी के साथ साथ सांस का फूलना, ये सब प्रॉब्लम भी ठीक हो जाते हैं। ज़्यादा कफ बनना, ये ठीक हो जाते हैं। अब हम आपको बताते हैं आगे कि प्रिकॉशन क्या क्या करना है। जो बच्चे छोटे लिटिल एज के होते हैं, एक तो उनको ज़्यादा धूप में बिठालना रहता है, प्रिकॉशन के लिए खांसी में आराम मिलता है। ज़्यादा ठंडे पानी से नहीं नहलाना है, रोज़ रोज़ भी नहीं नहलाना, डेली उसको नहलाने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि बच्चों में ज़्यादातर सर्दी पानी के माध्यम से ही बॉडी में जाती है। और कैप का यूज करें, सॉक्स का यूज करें, लेकिन एक बार ध्यान रखें कि सोते समय कैप का यूज अपने को नहीं करना है छोटे बच्चों में। और जो ओल्ड एज या बड़े बुजुर्ग लोग हैं उनके लिए अपन क्या कर सकते हैं प्रिकॉशन के तौर से, जैसे उनको और भी आराम मिले। दिन में तो अपन चाहे रूम हीटर, ब्लोवर, आग, जिस तरीके से उनको हीट कर सकते हैं, लेकिन सोते समय, रात के समय में जब अपन सो रहे होते हैं या सोने जाते हैं, सोने की तैयारी करते हैं, तो उस समय रूम के अंदर हीटर, ब्लोवर बिल्कुल भी नहीं जलाना है, ना ही आग, कोयला, ये नहीं जलाना है। इससे क्या रहता है कि कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है और वो उनके लंग्स में सोते समय चली जाती है, क्योंकि जब अपन सोते हैं, रात में सर्दी का समय है, तो गेट, विंडो सारा कुछ बंद करके सोते हैं, तो इस वजह से नहीं करना चाहिए ऐसा।